अस्सलामुअलैकुम, माई सेल्फ आमिर शहजाद फार्मासिस्ट। आज हम बात करेंगे कि अगर आपको खांसी बहुत ज़्यादा है या ज़ुकाम है, एलर्जी वाली खांसी है जिसमें सीने में बलगम पैदा हो रही है या आपके गले में इरिटेशन महसूस हो रही है, तो आज मैं बात करूँगा एक सिरप के बारे में जो बहुत ज़्यादा कॉमनली इस्तेमाल होता है, स्पेशली गल्फ़ कंट्रीज़ में, यूएई में या इसके अलावा सऊदीया में, कतर में, ओमान में, दुबई में। ये इसमें बहुत ज़्यादा कॉमन इस्तेमाल होता है। जी हाँ, आज हम बात करेंगे विस्कोड्रिल सिरप के बारे में। ये विस्कोड्रिल सिरप इजीली मार्केट में अवेलेबल होता है, ओवर द काउंटर मिल जाता है, लेकिन हम बात करेंगे कि इसमें कौन से इंग्रेडिएंट मौजूद हैं और कौन से ऐसे लोग हैं जिनको ये हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो पूरी वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा। तो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले ये विस्कोड्रिल सिरप जो है, इसमें इंग्रेडिएंट कौन कौन से हैं। तो इसमें 2 इंग्रेडिएंट इसमें मौजूद हैं, जिसमें फर्स्ट नंबर पर डाइफेनहाइड्रामीन है और इसके अलावा दूसरे नंबर पर अमोनियम क्लोराइड इसमें मौजूद है। तो जो इसका पहला इंग्रेडिएंट है डाइफेनहाइड्रामीन हाइड्रोक्लोराइड, जो इसमें मौजूद है वो एंटी एलर्जी है, यानी कि एलर्जी आपकी कम करेगा। जिसमें अगर आपको बहुत ज़्यादा नाक से पानी आ रहा है या एलर्जी वाली खांसी है जिससे आपके गले में इरिटेशन महसूस हो रही है, तो ये उसको कम करने में मदद करता है। इसके अलावा जो दूसरा इसमें इंग्रेडिएंट है वो अमोनियम क्लोराइड इसमें मौजूद है, जो कि गले में या सीने में बलगम मौजूद होती है या म्यूकस मौजूद होता है, उसको तोड़ता है या लूज करता है और बाहर निकालता है। तो ये दोनों इंग्रेडिएंट मिलकर एलर्जी वाली खांसी या इसके अलावा बलगम वाली खांसी या इसके अलावा गले में या सीने में जकड़न महसूस हो रही है, उसके लिए बहुत ज़्यादा कारआमद साबित होते हैं। लेकिन इसका इंग्रेडिएंट इसमें मौजूद है डाइफेनहाइड्रामीन, इसकी वजह से जो इसका एक साइड इफ़ेक्ट है वो ये है कि इसमें नींद बहुत ज़्यादा आती है, आपको गनूदगी हो सकती है या डिजीनेस हो सकती है। इसी वजह से बहुत ज़्यादा लोग इसको नींद के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। यूएई या गल्फ़ कंट्रीज़ में नींद के इशू बहुत ज़्यादा है, एंग्जाइटी ज़्यादा है या स्ट्रेस ज़्यादा है, तो उसकी वजह से लोग इसको नींद के लिए, गनूदगी के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। अगर इसकी डोज आप डेली लेंगे तो आपको नेक्स्ट टाइम इसकी डोज ज़्यादा लेनी पड़ेगी उसी नींद के लिए, तो ये आपको बहुत ज़्यादा एडिक्शन भी इसकी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो लिहाजा इसको जिस पर्पज़ के लिए खांसी के लिए है, उसको खांसी के लिए इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेहतर है। इसके साइड इफ़ेक्ट्स में पहले नंबर पे मैंने आपको बता दिया कि गनूदगी है, डिजीनेस बहुत ज़्यादा होती है, नींद आती है। दूसरे नंबर पर जो आपका जो है वो मैदा भी ख़राब हो सकता है, आप इसको ओवरडोज करेंगे। इसके अलावा आपकी जो है वो मुंह खुश्क हो सकता है, ड्राइनेस हो सकती है। तो ये तमाम इसके जो कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो मौजूद होते हैं। इसके अलावा वो हजरात जो कि ड्राइविंग करते हैं या इसके अलावा वो मशीनरी पर काम करते हैं, किसी इंडस्ट्री में काम करते हैं, तो वो भी लोग इसको इस्तेमाल ना करें क्योंकि इसके गनूदगी बहुत ज़्यादा है। नेक्स्ट, अगर मैं इसकी डोज की बात करूं तो अडल्ट में 5 to 10 ml आप दिन में 4 मरतबा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपकी उम्र 12 साल से कम और 6 साल से ज़्यादा है तो इसको 5 ml आप 4 टाइम, यानी कि 1 चम्मच आप 2 से 3 टाइम या 4 टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर वो लोग जिनको बिल्कुल नहीं लेना चाहिए, वो ये है कि बच्चों को जिनकी उम्र 6 साल से कम है उनको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, या जो ड्राइविंग करते हैं उनको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, या वो जिगर के मरीज़ हैं या किडनी के मरीज़ हैं या प्रेग्नेंट वुमेन्स हैं, वो डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इसको इस्तेमाल करें और द काउंटर बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस पर लाइक और कमेंट लाजमी करें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंच सकें।